आज की रेसिपी है एक ब्लैक राइस विथ अ किडनी बीन और चौली का स्टू। यानी कि प्रोटीन पर प्रोटीन के ऊपर प्रोटीन। और स्पाइसेस, आई एम यूजिंग ऑल द ब्यूटिफुल स्पाइसेस विच यू हैव इन योर किचन, इलायची, black peppercorns, cinnamon. So first let's do one thing. Let's quickly make the base of our stew. Now for the base of our stew, we have some onions over here, garlic, lots of garlic in this recipe. Garlic is really good for you, good for your blood circulation. Thodi mirchi, some chopped tomatoes which I'm going to put all. So I'm actually putting all my vegetables for the base of this stew right in this chopper. Along with that, I have one cinnamon stick, थोड़ी सी इलायची, थोड़ी सी बड़ी इलायची, black pepper और जीरा पाउडर। ये जो मेरे spices है, they've all been roasted and toasted and they've got an amazing flavor. Now इसके साथ मैं डाल रहा हूँ थोड़ा सा टमाटो का प्यूरे। हम इसे एक क्विकली चॉप कर देते हैं। तो आज का ज़माना स्मार्ट ज़माना है। स्मार्टफोन्स है, स्मार्ट टीवीज़ है, स्मार्ट गाड़ियां हैं, स्मार्ट कुक भी बन सकते हो आप। इसलिए स्मार्ट गैजेट्स की तरह स्मार्ट रेसिपीज भी होंगी अभी। सो नेक्स्ट इसको हम ब्लेंड कर देते हैं। खलास, रेडी, ऑल सेट टू गो। बैक टू आवर पॉट। पॉट में हम डालेंगे थोड़े से बूंद ऑलिव ऑयल के। लिटरली दैट्स ऑल यू नीड। तो हमने थोड़े बूंद डाल दिए ऑलिव ऑयल के यहाँ पे। वेरी नाइस एंड हेल्थी फॉर यू। और इसमें हल्का सा फ्लेवर के लिए, थोड़ा घर का फ्लेवर के लिए, थोड़ा सा हम घी भी डाल देते हैं। अ फ्यू मोर ड्रॉप्स, नथिंग रॉन्ग विद घी। सो अ कॉम्बिनेशन ऑफ अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ ऑलिव ऑयल एंड अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ घी इज मैजिकल। हम डालेंगे हमारा बेस। मेक श्योर दैट यू टेक द ब्लेड आउट बिफोर यू पुट इन। परफेक्टो। सो हमारे बेस पे क्या है? अनियंस, गार्लिक, स्पाइसेस और टमाटो। तो इसको हम लिटरली थोड़ा सा सॉटे कर लेते हैं। ब्यूटिफुल। सो वंस दिस स्टार्ट्स नाइसली स्वेटिंग, थोड़ा सॉफ्ट हो रहा है, एट दिस टाइम वी हैव टू ऐड आवर चौली विच आई हैव ऑलरेडी हाफ कुक्ड। और चौली का पानी रखना और राजमा का पानी रखना, इन विच यू कुक द राजमा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो फ्लेवर्स है, न्यूट्रिशन है पूरी राजमा के, इट्स ऑल इन दैट लिक्विड। सो लेट्स ऐड बीन्स इनटू द सूप। सो अभी हम इसे वी जस्ट गोना गिव इट अ नाइस मिक्स, आफ्टर विच वी आर गोना बी एडिंग आवर स्पाइसेस। तो थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और धनिया पाउडर। रेड चिली पाउडर और धनिया पाउडर डाल दिया है उसमें। खड़े मसाले हमने पहले ही डाल दिए हैं। सो देयर इज अ लॉट ऑफ फ्लेवर इन दैट सूप। नाउ इफ यू वांट टू ऐड सम कैप्सिकम यानी कि बेल पेपर्स विच विल ऐड अनदर फ्लेवर टू इट, सो थोड़े से जस्ट अ लिटिल बिट ऑफ सम ग्रीन बेल पेपर्स in this is going to be beautiful. So some green bell peppers put inside here, and I also have some corn. Okay, now corn is seasonal, but here we can get it at any given time, and corn gives a very nice sweetish flavor to our stew as well. So we're going to give this a nice mix and let it cook for about 10 to 15 minutes until our beans are perfectly cooked and all the spices का beautiful mix हो रहा है वो. If you want, you can cut it. I just want this to come on a nice boil. Okay. हमारी stew is ready. It's got a lot of flavor from all the spices, the garlic and tomatoes. And what I love about this, that this stew, you can make this in advance. You can keep it into your fridge, and it's got a lot of flavor. अगर आपको इसमें vegetables डालने हैं, you can add some cauliflower, broccoli डाल सकते हो, maybe a few carrots. You can add whatever you like. अगर आप non-vegetarian भी हो, so a nice piece of chicken or a beautiful piece of fish will go fabulous. Now, stew को आप सूप की तरह बिल्कुल ऐसे ही खा सकते हो, या इसके साथ आप मल्टीग्रेन या जवार या बाजरा की रोटी के साथ खा सकते हो। लेकिन आजकल मेरा नया फेवरेट है, वो है ब्लैक राइस।
Okay, black rice is really good for you. I'm going to let you know about the nutrition very soon, but first, let me just plate it for you first. So, some nice boiled black rice, fabulous. तो हमने यहाँ चावल डाल दिए हैं, उसके बाद the stew all around it, और बिल्कुल an absolute great television dinner ready for you from my kitchen to your homes. So, इसको हम ladle के साथ आर्टिस्टिकली प्लेट भी कर सकते हो. ब्यूटिफुल. थोड़ा सा सॉस डाल देते हैं इसमें. नाउ वी नीड टू ऐड अ लिटिल बिट ऑफ गार्निश. तो हम थोड़ी सी येलो पेपर्स डाल देते हैं इसमें. थोड़े से ब्यूटिफुल पुदीने के पत्ते यानी कि मिंट लीव्स. ब्यूटिफुल मिंट लीव्स ओवर हियर ऑन दिस. मेरे पास छोटे से चेरी टमाटोज है तो उसको हम हाफ करके यहाँ पे भी सजा सकते हैं इसको. सो चेरी टमाटोज हियर, सम मिंट लीव्स हियर. थोड़े से हमारे पास स्प्राउट्स भी पड़े हैं किचन में, थोड़े से स्प्राउट्स भी डाल सकते हैं इसके ऊपर. और हमारी बीन और राजमा स्टू विथ ब्लैक राइस इज रेडी. चलो रेसिपी तो हो गई अभी. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द रियल पार्ट, द न्यूट्रिशन, हाउ गुड इट इज फॉर यू. आपके लिए कितना पौष्टिक है. And no better than that, except my friend who's a fabulous nutritionist, Pooja Parekh. मैं थोड़ा nervous हूँ. क्यों? I don't know whether you're going to like this or not. I think it's really good. It's amazing as usual. Thank you very much. So could you tell me what good have I done today? Right. तो जैसे कि आपने किडनी बीन्स माने के राजमा यूज किया है, दे आर वेरी रिच इन सैपोनिन्स. बेसिकली दे हैव एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज. प्लस जैसे कि आपने गार्लिक यूज किया है तो वो हार्ट हेल्दी है. किस लिए है? क्योंकि वो जो हमारे ब्लड वेसल वॉल है उसको चौड़ा कर देता है, वो ब्लड को क्लॉट नहीं होने देता है. सो दैट्स वंडरफुल. एंड ऑफ कोर्स आपने शिमला मिर्च यूज़ किया है जिसको हम ग्रीन पेपर्स बोलते हैं. वो हमारा मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है और एपेटाइट भी सप्रेस करता है. सो न्यूट्रिएंट डेंस. So I think we have a winner here. One more dish. Remember, you are what you eat. Eat healthy, stay happy and stay young. See you soon.